हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आज बुधवार संध्या। आज संध्या समय राज्य देश दुनियार अनेक बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी। तेबे आसतु नजर पकाइबा आज संध्यार आसीथिबा बड़ खबर गुड़िक कौन रही। तेबे नुआ करी आम चैनल को आसीथिले वीडियो को प्रथमे गोटे लाइक करंतु। या सहित चैनल को सब्सक्राइब करने सहित ऑल बेल आइकन को प्रेस कर दियंतु एवं आपणकर सुंदर मतामत दियंतु। नंबर 1, एणिकी शिक्षक नियुक्ति पाई प्रवेशिका परीक्षा। एणिकी शिक्षक मानकर नियुक्ति पाई हेब प्रवेशिका परीक्षा। राज्य में पूरण हेब खाली पड़िथिबा 10,000 हाईस्कूल शिक्षक पदवी। नियुक्ति पाइबे 6,000 टीजीटी, 4,445 हिंदी, संस्कृत और खेल शिक्षक। एने सरकार बड़ पदक्षेप नेबाकू जाउचंती। तेबे प्रथम थर पाई एते शिक्षक मानक प्रवेशिका परीक्षा माध्यम चयन कराजिबो। एही प्रवेशिका परीक्षा सीबीटी बा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट माध्यम कराजिबो। सीबीटी माध्यम परीक्षा करबा लगी एक स्वतंत्र संस्था को नियोजित कराजिबो एवं परीक्षार फलाफल आधार में नियुक्ति पाइबे शिक्षक। नंबर 2, जुलाई 15 रे ओडिशा बंद। आसंता जुलाई 15 रे 6 घंटिया ओडिशा बंद डाकरा देइछि वाम दल। पेट्रोल, डीजेल और नित्य व्यवहार्य सामग्री अहितक दरदाम वृद्धि तथा कोविड परिचालन त्रुटि प्रतिवाद रे एही बंद डाकरा दिया जाइछे। सूचना अनुसार जुलाई 15 तारिख सकाळ 6टारू दिन 12टा पर्यंत राज्यर समस्त जिले में एही बंद पालन कराजिबो। तेबे एही समय रे समस्त दुकान बजार तथा जानवाहन चलाचल बंद रहिबो बोली सीपीआई रो राज्य बॉडी सदस्य जयंत दास सूचना देइछन्ती। नंबर 3, धार्मिक पर्यटन को फोकस। 4 धाम सहित जोड़ भुवनेश्वर विमान बंदर। भुवनेश्वर बढ़ विमान सेवा। नुआ नुआ सहर को जोड़ी हेब भुवनेश्वर विमान बंदर। विशेषकर एबे फोकस रे धार्मिक पर्यटन रहिबो। भारतर 4 धाम को विमान सेवा जोड़ भुवनेश्वर विमान बंदर। नुआ करी जोग देइथिबा विमान बंदर निर्देशक भाव में प्रभात रंजन बेउरिया ए दिगरे काम करने को योजना रखिछन्ती। नंबर 4, पेट्रोल दर वृद्धि विरोध में आज कांग्रेस आंदोलन। पेट्रोल और अत्यावश्यक सामग्री दर वृद्धि प्रतिवाद में आंदोलन को ओह्लाई कांग्रेस। आज 17 तारिख पर्यंत 10 दिन धरी राज्यव्यापी आंदोलन करुच्ची कांग्रेस। प्रत्येक ब्लॉक आगरे तैल दर वृद्धि सहित अत्यावश्यक सामग्री दर वृद्धि को नहीं प्रतिवाद करुच्ची कांग्रेस। पीसीसी सभापति निरंजन पट्टनायक कहते 9 तारिख में जिला स्तर में, 14 तारिख में भुवनेश्वर में, 15 तारिख में पेट्रोल न किणवा को जनसाधारण मानक अपील करिछि कांग्रेस। तेबे 17 तारिख दिन पेट्रोल पंप आगरे दस्तखत अभियान करिबो कांग्रेस। नंबर 5, एसीबी मेडिकल को आसिबो 9टी इक्मो मेसीन। कटक स्थित एसीबी बड़ मेडिकल को 3 दफारे 9टी इक्मो मेसीन आसिबो बोली सूचना मिली। सेहीपरि अगस्ट 15 तारिख कटक एसीबी रे इक्मो चिकित्सा आरंभ कराजिबो और मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक यार उद्घाटन करिवे। अगस्ट 10 सुधा समस्त इक्मो मेसीन को इंस्टॉल कराजिबो। 15 तारिख चिकित्सा आरंभ कराजिबो बोली निष्पत्ति होईछि। नंबर 6, आगुआ आसीपारे कोरोनार तृतीय लहर। आगुआ आसीपारे कोरोनार तृतीय लहर एभली सूचना देइचंती स्वास्थ्य निर्देशक विजय महापात्र। लोके अमानिया हेउथिबारु तृतीय प्रभाव आगुआ आसीबार संभावना रहिछि। ढिलापण जोगु संक्रमण बढ़ुछि। आज मध्य संक्रमण देश में बढ़िछि। एभली स्थिति रे लोकमाने कोविड नियम को मानिबा दरकार बोली से कहचंती। सेप्टेम्बर और अक्टोबर रे तृतीय लहरी आसीबार आशंका थिला, किंतु लोके अमानिया हेउथिबारु यह शीघ्र आसीपारे बोली से सूचना देइचंती। नंबर 7, जेई मेन परीक्षा तारीख घोषणा। जेई मेन 2021 पाई परीक्षा तारीख घोषणा होईछि। जुलाई रु अगस्त भितर परीक्षा करने को घोषणा करिसेंती केंद्र शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक। से कहिसेंती जेई मेन रो तृतीय सेशन जुलाई 20 रु 25 मध्य अनुष्ठित हेबो। सेहीपरि चतुर्थ सेशन जहाँ पूर्व मे मासरे अनुष्ठित हेबार थिला एहाकु एबे जुलाई 27 रु अगस्त 2 पर्यंत अनुष्ठित हेबो। नंबर 8, आदित्य दास मृत्यु को वर्षे पूरिला। युव समाजसेवी मानवप्रेमी आदित्य दास को मृत्यु घटना को आज को वर्षे पूरी। गत वर्ष आज तारीख में से अचानक घर केउ आड़े निखोज हो जाइथिले। तेबे ता परदिन रेल धारणारू तांकर मृतदेह मिलिथिला। विवाहर मात्र 27 दिन पर तांकर एभली मृत्यु को नहीं सारा राज्य में आलोड़न सृष्टि होइथिला। तेबे आदित्य दास मृत्यु घटना एबे भी रहस्य घेर रही। यह हत्या ना आत्महत्या एबे भी रहस्य उपर परदा हटिनी। नंबर 9, ममता बनर्जी को झटका लागिला जोरिमाना।
पश्चिमबंग मुख्यमंत्री ममता बानार्जी को कोलकाता हाइकोर्टर बड़ झटका लगी। कोर्ट तांको उपरे 5 लाख टंकार जोरिमाना लगाई। नंदीग्राम मामलें शुणाणी करुथिबा सृजी कौशिक चांद निज उपर लगिथिबा अभियोग को अमूलक विचार करी ममता उपरे जोरिमाना लगाई। कोर्ट तरफ कहुଯାଇଛି कि ममता बानार्जी एभली अभियोग कोर्ट को बदनाम करुछि। नंबर 10 विशिष्ट बॉलीवुड अभिनेता दिलीप कुमार देहांत। आरपारी ट्रेजेडी किंग दिलीप कुमार 98 वर्ष बयस मुंबईर हिंदुजा हॉस्पिटल से आखि बुझिଛନ୍ତି। आज सकाळ 7:30 तांकर देहांत होइतिबा पत्नी साइरा बान्नू सूचना देइଛନ୍ତି। श्वासक्रिया समस्या जोगु बारंबार हॉस्पिटल रे भर्ती करा जाउथिला। जुलाई 5 तारिख रे दिलीप कुमार ट्वीट हैंडल रु तांकर स्वास्थ्यावस्था को नहीं सूचना दिया जाइथिला। नंबर 11 आज पुणी बढ़िला पेट्रोल और डीजेल। बेलगाम हेबारे लगी उभय पेट्रोल और डीजेल दर। आज पुणी थे पेट्रोल प्रति लिटर को 35 पैसा और डीजेल प्रति लिटर को 23 पैसा महंगा होइछि। तेबे राज्यर विभिन्न स्थान में आज तेल दर 100 पार करिछि। भुवनेश्वर में तेल दर बढ़ी। आज भुवनेश्वर में प्रति लिटर को 100 टंका 66 पैसा होइछि। सेहि भली डीजेल दर भुवनेश्वर में 97 टंका 39 पैसा रही। नंबर 12 ओडिशारू स्थानांतर हैला महिला एशिया कप। ओडिशारू स्थानांतर होईगला महिला एशिया कप। मुंबई और पुणे को नुआ भेन्यू भाव में चयन करा जायछि। जैव बलय भितर 3टी स्टाडियम उपलब्ध कराई न पारिबारु महाराष्ट्र को यहां स्थानांतर करा जायछि। 2022 मसीहा जनवरी 20 रु फेब्रुआरी 6 तारिख पर्यंत यह मर्यादाजनक महादेशीय महिला प्रतियोगिता भुवनेश्वर कलिंग स्टाडियम एवं अहमदाबाद रे खेला जिवो बोली पूर्व धार्य होइतिला। किंतु मंगलवार एथिपाई नुआ भेन्यू हिसाब से मुंबई और पुणे को चयन करा जायछि। नंबर 13 राज्य में आज मृत्युर रेकर्ड कला कोरोना। राज्य में आज गोटे दिन में 2602 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होती। या सहित 24 घंटा मध्य सारा राज्य 59 जनकर मृत्यु होती, जहाँकि एक रेकर्ड। तेबे आज सर्वाधिक अनुगुल जिले में 529 जन आक्रांत चिन्हट होती। तेबे राज्यर विभिन्न हॉस्पिटल रे सक्रिय आक्रांत संख्या एवं रही 28,015। नंबर 14 देश में आज सामान्य बढ़िला कोरोना आक्रांत संख्या। देश में कोरोना आक्रांत संख्या गत 24 घंटा मध्य सामान्य आज वृद्धि पाई। तेबे 24 घंटे पूरा देश 43,733 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होती। सेहीपरि यही 24 घंटा मध्य देश में सुस्थ होती 47,240 जन। तेबे स्वास्थ्य मंत्रालयर सूचना अनुसार 24 घंटा मध्य 930 जन आक्रांत मृत्युवरण करछन्ती। नंबर 15 देश में धीरे धीरे बढ़ुची सुना दर। आज भारतीय बजार में 22 कैरेट सुना दर प्रति 10 ग्राम को 120 टंका वृद्धि पाई एवं आज दर 46,430 टंका रही। सेहीपरि 24 कैरेट सुना मूल्य 10 ग्राम रे 120 टंका वृद्धि पाई 47,430 टंका रही। तेबे ओडिशार राजधानी भुवनेश्वर में 22 कैरेट सुना दर आज 10 ग्राम को 44,310 टंका एवं 24 कैरेट सुना मूल्य प्रति 10 ग्राम को 48,340 टंका रेकर्ड करा जायछि।